probability. That is the topic for today. Now remember, probability is defined as a chance or likelihood of achieving an outcome. इसका मतलब किसी भी इवेंट के होने की संभावना को बोला जाता है प्रोबेबिलिटी. आई रिपीट, प्रोबेबिलिटी इज डिफाइंड एज ए चांस और लाइक्लीहुड ऑफ अचीविंग एन आउटकम. इट इज गिवन बाय दिस बेसिक फॉर्मूला. प्रोबेबिलिटी ऑफ एनी इवेंट इज गिवन बाय नंबर ऑफ टाइम्स द इवेंट has occurred upon total number of cases. It can also be given by probability of the event is favorable cases upon total number of cases. So remember, probability, as I said, it denotes the chance or likelihood of achieving an outcome. It is given by P, probability of any E. E stands for event. Probability of any event is number of times the event has occurred divided by the total number of cases. For example, if we talk about India and Australia matches, now if India has won 7 out of the last 10 matches versus Australia, what is the probability that India wins the next match? So probability of winning the match by India will be equal to 7 divided by 10. Why 10? Because the total number of matches are 10. And since India has won the last 7 matches out of the whole lot, so India ke jeetne ki probability kya ho jayegi? 7 upon 10. Similarly, we can also find the probability using this formula, which is favorable cases divided by total number of cases. For example, if we toss a coin, agar ek coin toss karte hain, what is the probability of getting a head? To head aane ki probability kya hogi? Ek coin mein do alag alag events ho sakte hain. Total number of cases kya ho sakte hain? Ya to us coin mein head aa jaye या फिर टेल आ जाए. तो टोटल नंबर ऑफ केसेस कितने हो गए? 2. बात हो रही है हेड की, जो पूरे कॉइन में केवल एक बार आता है. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग अ हेड नॉर्मली इट विल बी इक्वल टू 1/2, राइट? सो यू कैन टेक डाउन दीस सिंपल एग्जांपल्स सो दैट योर कॉन्सेप्ट्स ऑफ प्रोबेबिलिटीज आर फोर्टिफाइड. नाउ सिमिलरली, इफ अ डाइस इज थ्रोन, राइट, इफ अ डाइस इज थ्रोन, what is the probability of getting a number 4? अगर आप एक डाइस फेंकते हैं तो नंबर 4 के आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है? तो नंबर 4 के आने की प्रोबेबिलिटी के लिए पहले तो ये ध्यान रखिएगा कि एक डाइस के अंदर टोटल नंबर ऑफ केसेस होते हैं 6, राइट, 1 से लेकर 6 तक. देयर आर 6 डिफरेंट नंबर्स. और बात किसकी हो रही है यहां पर? नंबर 4 की. नंबर 4 केवल एक ही बार आता है. So probability of getting 4 will be equal to 1/6. Similarly, if we are taking up a cards option, agar cards ke baare mein baat ki jaye, what is the probability of getting a king card in a pack of 52 cards? Ek pack of cards ke andar king card ke aane ki probability kya hogi? Sabse pehle to ye yaad rakhna hai कि इन अ पैक ऑफ कार्ड्स द टोटल नंबर ऑफ कार्ड्स आर 52, राइट, 52 बाय 52, बिकॉज़ ऑल इन ऑल देयर आर 4 डिफरेंट सूट्स. यू हैव द कार्ड्स फॉर स्पेड्स, क्लब्स, हार्ट्स एंड डायमंड्स, राइट. एक पैक ऑफ कार्ड्स में देयर आर 4 डिफरेंट सूट्स. यू गॉट स्पेड्स, हुकुम, क्लब्स, चिड़ी, हार्ट्स, पान, डायमंड्स, ईट. हर सूट का एक एक किंग होता है. हर सूट में एक एक किंग होता है. एक पैक ऑफ कार्ड्स में टोटल 4 किंग कार्ड्स हो गए और हर सूट के टोटल 13 कार्ड्स होते हैं. दैट विल मेक अप द टोटल लॉट, दैट इज 52 कार्ड्स. तो एक पैक ऑफ कार्ड्स में
किंग के आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, फेवरेबल केसेस हो गए फोर, क्योंकि पूरे पैक ऑफ कार्ड्स के अंदर फोर किंग कार्ड्स हैं, राइट। सो यू आर लुक एट द फेवरेबल केसेस एज फोर एंड द टोटल नंबर ऑफ केसेस ऑल इन ऑल देयर आर टोटल 52 कार्ड्स। तो एक किंग कार्ड के आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 4/52, व्हिच कैन बी फर्दर सिंपलीफाइड एज 1/13, राइट। So remember these basics, they are going to be used extensively in probability. Either you can find out the probability by number of times the event has occurred divided by total number of cases, or you can universally apply this law, probability of any event is favorable cases divided by total number of cases, right? So we start with this exercise. Now open up your books and just read out the question number 1. What is expressed in question number 1? In a cricket match, a batsman hits a boundary 6 times out of 30 balls. In a cricket match, a batsman hits 6 boundaries out of 30 balls. Okay. Find the probability that she did not hit the boundary. Find the probability that she did not hit the boundary. तो सबसे पहले तो हम इस फॉर्मूले को यूज करके probability that she hits a boundary ये कैलकुलेट करते हैं, राइट। टोटल कितनी बॉल्स मैंशनड है क्वेश्चन के अंदर, 30 बॉल्स। आउट ऑफ 30 बॉल्स शी हैड हिट 6 बाउंड्रीज, तो नंबर ऑफ टाइम्स द इवेंट हैज अकर्ड, 6 बाउंड्रीज उस बैट्समैन ने हिट करी है, तो प्रोबेबिलिटी बाउंड्री हिट करने की कितनी हो जाती है, 6/30। लेकिन यहाँ पर ये नहीं पूछ रहे हैं कि बाउंड्री हिट करने की प्रोबेबिलिटी क्या है, यहाँ पर ये पूछा जा रहा है बाउंड्री नहीं हिट करने की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो प्रोबेबिलिटी दैट शी डिड नॉट हिट, प्रोबेबिलिटी दैट शी डज नॉट हिट द बाउंड्री, ये कैसे आएगी। अब इसको दो तरीके से निकाल सकते हैं आप, अगर आपके पास एक चीज के होने की प्रोबेबिलिटी 6/30 है तो नहीं होने की क्या होगी, 1-P, तो 1-P कैसे निकलेगा, 1-6/30, 1-6/30 को सिंप्लीफाई किया, एलसीएम ले लिया आपने 30-6 दैट इज इक्वल टू 24/30, तो 24/30 को आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं, सिंप्लीफाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा 4/5। सो दैट इज द मोस्ट सिंपल मैनर इन विच यू कैन फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट शी डज नॉट हिट द बाउंड्री द वेरी नेक्स्ट बॉल। तो प्रोबेबिलिटी बाउंड्री नहीं हिट होने की कितनी हो जाएगी, 1-6/30 दैट इज इक्वल टू 24/30। इसको एक और तरीके से निकाल सकते हैं कि अगर बाउंड्री हिट करने की प्रोबेबिलिटी है 6/30, 30 में से उसने 6 बॉल्स पर बाउंड्री हिट करी, तो कितनी ऐसी बॉल्स थी जिन पर बाउंड्री हिट नहीं हो पाई, वो कितनी बॉल्स हो जाएगी, 24, राइट। तो प्रोबेबिलिटी दैट शी डज नॉट हिट बाउंड्री वो हो जाएगा जब 30 में से 6 बॉल्स हिट करी बाउंड्री के लिए, तो कितनी ऐसी बॉल्स है जिन पर बाउंड्री हिट नहीं हुई, दे आर 24 डिवाइडेड बाय 30। सो यू कैन फाइंड इट बोथ वेज, the value of probability can be calculated in any of the two situations, right here. Next we move on to the next one, isko note kar lijiyega, kindly take down the solution of the first question, then we will be proceeding with the next one. Yes, what's the next one? 1500 families with 2 children each were selected randomly. तो total number of families जो है वो तो हो गई 1500, right? एक चीज याद रखिएगा, the total number of families in question number 2, total number of families they are 1500. Go on. And the following data were recorded. Number of girls in a family. The first column, right? You have
number of girls in a family and number of families and number of families. Number of girls in the family first, two, then one, then zero, and zero. Next, number of families first, 475, 475, 814, 814, 814, and 211. And 211. एक बार टोटल कीजिएगा इसका. एक बार टोटल कितना आ रहा है? टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज ये 1500 ही आ जाएगा आपका. बिकॉज फिट द डेटा इज गिवन ऑल्सो. नहीं भी होता तो यू कैन इजीली टोटल इट अप टू फाइंड आउट द टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज. हाँ, अब आगे बताइए क्या लिखा हुआ है. जस्ट अ मिनट. फर्स्ट पार्ट, प्रोबेबिलिटी ऑफ टू गर्ल्स, अ फैमिली हैविंग टू गर्ल्स. नेक्स्ट, सेकेंड पार्ट है प्रोबेबिलिटी ऑफ वन गर्ल एंड थर्ड पार्ट इज प्रोबेबिलिटी ऑफ नो गर्ल. नो गर्ल का मतलब हो गया जीरो, राइट? तो प्रोबेबिलिटी ऑफ टू गर्ल्स, सबसे पहले तो आप ये चेक करिएगा कि टू गर्ल्स कहां पर आ रही है. नंबर ऑफ गर्ल्स इन अ फैमिली टू, तो उस केस के अंदर टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज कितनी है? 475. तो फैमिलीज हैविंग टू गर्ल्स उनका प्रोबेबिलिटी निकालना है आपको. तो वो कैसे आएगा? नंबर ऑफ टाइम्स द इवेंट इज अकरिंग. टू गर्ल्स वाले केसेस हैं 475. तो यहाँ पर क्या लिखा जाएगा? 475 डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ केसेस. टोटल नंबर ऑफ केसेस कितने हैं? 1500. ये हमें क्वेश्चन की स्टार्टिंग में दे भी रखा है. सो द नंबर ऑफ फैमिलीज हैविंग टू गर्ल्स विल बी इक्वल टू 475 अपॉन 1500, राइट? नेक्स्ट, प्रोबेबिलिटी ऑफ फैमिलीज हैविंग वन गर्ल. तो वन गर्ल वाली कितनी फैमिलीज है टोटल? 814 डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज कितनी है हमारे पास? 1500. तो प्रोबेबिलिटी जो आपको निकालनी है वन गर्ल वाली फैमिलीज की, तो वन गर्ल का प्रोबेबिलिटी हो जाएगा 814 अपॉन 1500. और थर्ड पार्ट क्या पूछा गया है? रीड आउट दैट स्टेटमेंट. पूरा स्टेटमेंट क्या है? सो द फैमिली चोजन एट रैंडम, उस फैमिली का के पास नो गर्ल हो या जीरो गर्ल हो, तो उसका नो गर्ल का प्रोबेबिलिटी वो है हमारे पास 211. तो 211 डिवाइडेड बाय 1500, राइट? अ फैमिली वाज चोजन एट रैंडम और उस फैमिली के अगर टू गर्ल्स हो तो उसका प्रोबेबिलिटी है 475. टू गर्ल्स वाले केसेस लिए हमने, वन गर्ल का प्रोबेबिलिटी है 814 और रैंडमली एक फैमिली चूज किया और उसके फैमिली में एक भी गर्ल ना हो, उसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी 211 डिवाइडेड बाय 1500, क्योंकि नो गर्ल यानी जीरो गर्ल की ऐसी टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज है 211. तो जीरो गर्ल के आने की प्रोबेबिलिटी हो जाती है 211 अपॉन 1500. क्लियर है क्वेश्चन नंबर टू? नोट कर लीजिएगा इसको. देन वी आर मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर. रीड आउट द स्टेटमेंट ऑफ क्वेश्चन नंबर फोर. Three coins are tossed simultaneously 200 times with the following frequencies of the different outcomes. Okay, with the following frequencies of the different outcomes. What are the outcomes? Number one, 3 heads. Just a minute. Outcome. First step, 3 heads. Second, 2 heads. 2 heads. Third, 1 head. 1 head. And fourth, no head. 0 head.
Frequency. 23. 72. 77. 28. Just total it up. और बताइए टोटल कितना आ रहा है. यूसी कोई मैच करेगा जो आपको टोटल दे रखा है. 200 है राइट. सो कॉइंस टोटल कितने कॉइंस है यहाँ पर. थ्री कॉइंस पर टॉस 200 टाइम्स. तो टोटल नंबर ऑफ केसेस तो यहाँ पर 200. ये ध्यान रखना है आपको. और उन 200 टाइम्स में 3 हेड्स तो आए 23 टाइम्स. 2 हेड्स आए 72 टाइम्स. 1 हेड आए 77 टाइम्स. और 0 हेड आए 28 टाइम्स. ये फ्रीक्वेंसीज हैं हेड के आने की. 3 हेड आए 23 टाइम्स जब 3 कॉइन 3 सिक्के टॉस किए गए. 2 हेड्स आए 72 टाइम्स. 1 हेड 77 एंड 0 हेड 28. यस कैरी ऑन व्हाट इज गिवन. Probability of two heads coming up. So if three coins are tossed again, you have to find just this part. Probability of two heads. अब two heads का probability निकालना है कि अगर एक बार फिर से तीन coin toss कर दिए गए, what is the probability of getting two heads? Now you have to extract the case of two heads in this one. Two heads वाले case कितने हैं? 72. Number of times the event has occurred. ये आ रहा है 72. Two heads कितनी बार आए थे? 72. Out of it total number of cases कितने हमारे पास? 200. आप इसको और simplify भी कर सकते हैं. Simplify करने के लिए you can simplify it using 4. अगर आप इसको 4 से simplify करें तो ये simplify होते हो जाएगा 4 ones of 4 32 18 upon 15. और फर्दर सिंप्लीफाई करें तो ये सिंप्लीफाई होगे 2 9 18 एंड दिस विल गिव यू 25 राइट. यहां तक आप इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं. बट इवन इफ यू लीव इट अप टू 72/200 देन आल्सो दिस इज करेक्ट. सो दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ क्वेश्चन नंबर 4 राइट. वी आर टेकिंग अप द मोस्ट टिपिकल प्रॉब्लम्स इन दिस पर्टिकुलर टॉपिक. नाउ यू वर आस्क्ड टू फाइंड आउट द प्रोबेबिलिटी ऑफ टू हेड्स. तो आपको जो टू हेड्स वाले केसेस गिवन थे उनका फ्रीक्वेंसी आपने एक्सट्रैक्ट किया वो रिप्रेजेंट कर रहा है नंबर ऑफ टाइम्स द इवेंट ऑफ टू हेड्स हैज अकर्ड और वो है 72 डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ केसेस दे आर 200 राइट. नोट कर लीजिएगा इसको भी. देन वी विल प्रोसीड विद द नेक्स्ट वन. कॉपी इट. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 क्या पूछा जा रहा है आपसे. क्वेश्चन नंबर 5 के अंदर रीड आउट द स्टेटमेंट. एन ऑर्गेनाइजेशन सेलेक्ट्स 2400 फैमिलीज एट रैंडम सो यू हैव द इनकम लेवल. एक आपको कॉलम दिया हुआ है इनकम लेवल का. राइट विल ड्रॉ दिस टेबल ओवर हियर. इनकम लेवल. इनकम लेवल के बाद नेक्स्ट का जो सेगमेंट है वो किस चीज का है. नंबर ऑफ व्हीकल्स. ओके नंबर ऑफ व्हीकल्स. इनकम लेवल इज गिवन इन रुपीज. कितना है फर्स्ट इनकम लेवल आपके पास. ये आपके पास है लेस देन रुपीज 7000. इसका नेक्स्ट लेवल रुपीज 7000 टू 10000. नेक्स्ट 10000 टू 13000. 30,000 to 16,000 or more. That is it. Next, उसके अलावा क्या दिया हुआ है आपको. सब कॉलम्स
जीरो वन टू एंड अबाउट टू. सबसे पहले जीरो वन वन टू अबाउट टू, दैट इज इट. अब सबसे पहले ये बताइए कि जीरो कॉलम में क्या वैल्यूज है इनके सामने. टेन टेन जीरो, टेन के बाद जीरो, उसके नीचे वन वन टू वन एंड वन, राइट. सो यू हैव टेन जीरो वन टू वन. नेक्स्ट वन कॉलम में 162, 165, 365, 469, 579, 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 82, अबव टू में जीरो जीरो टू टू वन वन ट्वेंटी फाइव एंड एटी एट. ओके, नाउ रीड आउट द फर्स्ट पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन. सपोज द फैमिली इज चोजन, फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट द फैमिली चोजन इज. फर्स्ट सपोज द फैमिली इज चोजन एट रैंडम, कोई भी एक फैमिली को सेलेक्ट कर लिया जाता है और अब आपको कुछ प्रोबेबिलिटीज कैलकुलेट करनी है. बताइए क्या क्या कैलकुलेट करना है आपको. अर्निंग फीस 10,000 टू 13,000 पर मंथ एंड ओनिंग एग्जैक्टली टू वीक्स. अर्निंग रुपीस 10,000 टू 13,000 पर मंथ एंड ओनिंग एग्जैक्टली टू व्हीकल्स. तो आपको ये देखना है कि आपको वैल्यू किस जगह पर, किसके इंटरसेक्शन पे आ रही है. आपको ये बताया गया है कि उस फैमिली का जो इनकम लेवल हो वो हो 10,000 से 30,000 के बीच में, राइट. तो फर्स्ट पार्ट में प्रोबेबिलिटी निकालनी है आपको, इनकम लेवल हो 10,000 से 30,000, राइट. और साथ ही साथ उसके अंदर उसके पास एग्जैक्टली टू व्हीकल्स हो. कितने व्हीकल्स? टू व्हीकल्स, राइट. रिमेंबर इन दिस क्वेश्चन द टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज, टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज कितनी है हमारे पास 2400. तो ये ध्यान रखिएगा, टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज है 2400. तो टोटल नंबर ऑफ केसेस तो 2400 रहेंगे, लेकिन हमें यहाँ पर सर्च करना है कि उस फैमिली का इनकम हो 10,000 से 13,000. तो 10,000 से 13,000 के सामने और टू व्हीकल्स के नीचे क्या वैल्यू आ रही है यहाँ पर 29. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 29 अपॉन 2400. दिस इज गोइंग टू बी द आंसर ऑफ द फर्स्ट पार्ट. की फैमिली का इनकम हो 10,000 से 13,000 के बीच में और उस फैमिली के पास कितने व्हीकल हो, केवल टू व्हीकल्स. तो वो आपने केस देखा, ऐसी कुल मिलाकर 29 फैमिलीज हैं आउट ऑफ द टोटल ऑफ 2400 फैमिलीज. नेक्स्ट सेकंड पार्ट क्या पूछ रहे हैं आपसे सेकंड पार्ट में. अर्निंग रुपीज 16,000 और मोर. ओके, जस्ट अ मिनट. सेकंड पार्ट में अर्निंग रुपीज 16,000 और मोर, 16,000 या उससे ज्यादा इनकम एंड ओनिंग एग्जैक्टली वन व्हीकल. तो सॉरी, ओनिंग एग्जैक्टली वन व्हीकल, तो वन के नीचे और 16,000 और मोर के सामने. आई रिपीट, आपका पार्ट क्या है, 16,000 और मोर तो इनकम हो और व्हीकल केवल एक ही हो, ओनिंग एग्जैक्टली वन व्हीकल. तो वन के नीचे 16,000 और मोर के सामने क्या वैल्यू है टोटल हमारे पास 579 आउट ऑफ द टोटल ऑफ 2400. तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी इसकी 579 अपॉन 2400. नेक्स्ट व्हाट इज द थर्ड पार्ट. अर्निंग लेस देन 7000 पर मंथ. जस्ट अ मिनट. अर्निंग लेस देन 7000 पर मंथ. लेस देन 7000 पर मंथ एंड डज नॉट ओन एनी व्हीकल. एंड डज नॉट ओन एनी व्हीकल, दैट मींस जीरो व्हीकल, राइट. आपको बताना है कि
जो इनकम हो वो तो हो लेस देन 7000 यानी वाली में, और ओनिंग डज नॉट ओनिंग एनी व्हीकल दैट मींस जीरो व्हीकल, तो जीरो के सामने लेस देन 7000 के सामने और जीरो के नीचे क्या वैल्यू आ रही है हमारे पास 10, तो ये हो जाएगा 10/2400। इसको सिंप्लीफाई किया तो दिस विल बिकम 1/240। तो आपको वो सारी वैल्यूज चेक करनी है यहाँ पर जहाँ लेस देन 7000 हो और व्हीकल जीरो हो, तो लेस देन 7000 और व्हीकल जीरो हो उस पर कितनी फैमिलीज हैं 10 डिवाइडेड बाय टोटल 2400। नेक्स्ट व्हाट इज द फोर्थ पार्ट, अर्निंग रुपीज 13,000 to 16,000 पर मंथ। जस्ट अ मिनट, अर्निंग रुपीज 13,000 मतलब अबव 2 व्हीकल्स के नीचे और 13,000 से 16,000 के सामने, ऐसे कितने आ जाएंगे 25/2400। अब इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं हम, पहले तो 5 से सिंप्लीफाई कर दीजिएगा, 5 5 25, और इसको फर्दर नीचे सिंप्लीफाई किया तो 5 4 80, देन 5 8 40, 5 by 480। क्या इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं आप, 5 1 5 5 9 45 and 30 1/96, राइट। So, is it done or are there any more part in this question? The last one? Yes. Okay. Fifth part. Read out the fifth part. Earning not more than 1 lakh. Earning? More. No, please repeat the whole sentence. Earning not more than 1 lakh. Earning not more than? 1 lakh. 1 vehicle. नॉट मोर देन 1 का मतलब हो सकता है कि या तो 0 व्हीकल हो या 1 व्हीकल हो, उससे ज्यादा नहीं हो। तो नॉट मोर देन 1 का मतलब हो गया कि या तो 0 हो राइट या फिर 1 व्हीकल हो, ये प्रोबेबिलिटी बतानी। इसमें कोई आपको इनकम की रेंज नहीं दे रखी, बस ये बताया प्रोबेबिलिटी कि उस फैमिली के पास या तो 0 व्हीकल हो या 1 व्हीकल हो। Not more than 1 का मतलब होता है 1 से ज्यादा नहीं होने चाहिए, 1 या 1 से कम हो सकते हैं, इसका मतलब या तो 0 हो सकते हैं या फिर 1 हो सकते हैं। तो आप पहले तो 0 वाली वैल्यूज का टोटल करके बताओ कितना आ रहा है, 10 और 1 11 और 2 13 और 1 ये तो आ रहा है 14, और 1 वाले कॉलम का टोटल ऑफ ऑल दी वैल्यूज 160 प्लस 305 प्लस 535 प्लस 469 प्लस 579, हाउ मच 2038। आर यू श्योर, जस्ट चेक इट अप, टोटल कीजिएगा एक बार और देखो कि ये 2048 आ रहा है या नहीं आ रहा। काइंडली टोटल अप ऑल द वैल्यूज, राइट, हरी अप टोटल अप ऑल द वैल्यूज टू वेरीफाई वेदर इट इज 2048 और नॉट। Is it 2048? Yes. Okay. So not more than 1 का मतलब हो गया कि 14 upon 2400 plus 2048 upon 2400. इन दोनों का टोटल किया तो 2048 plus 14 कितना हो जाएगा 2062 upon 2400. इसको further simplify किया तो ये आंसर आ जाएगा आपका 1031/1200, राइट। दिस विल बी द फाइनल आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, दैट इज 1031
अपॉन 1200. तो हमने निकाला नॉट मोर देन 1 का, 1 का कैसे आया 0 का और 1 का, 0 और 1 का. तो 0 के थे टोटल 14 केसेस, 14/2400, और 1 व्हीकल के कितने थे 2048/2400. दोनों का टोटल क्या 2062/2400. इसको आप सिंपलीफाई कर सकते हैं. तो 2062 को 2 से कैंसिल किया, 1031/1200, राइट. अभी नोट कर लीजिएगा एक बार, देन वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. राइट, इज इट डन? नेक्स्ट विल टेक अप वन मोर टिपिकल इलस्ट्रेशन. ये नोट हो चुका है आप सभी का. ओके, सो द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 7. क्वेश्चन नंबर 7, रीड आउट दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. व्हाट इज गिवन इन दिस क्वेश्चन नंबर 7? टू नो द ओपिनियन ऑफ द स्टूडेंट्स अबाउट द सब्जेक्ट स्टैटिस्टिक्स, अ सर्वे ऑफ 200 स्टूडेंट्स वाज कंडक्टेड. अ सर्वे ऑफ 200 स्टूडेंट्स वाज कंडक्टेड. सो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ओवर हियर आर 200. नेक्स्ट, ओके, टेबल गिवन है आपको, एक बताइए क्या टेबल के अंदर हेडिंग्स हैं. फर्स्ट कॉलम ओपिनियन, ओपिनियन. सेकंड कॉलम है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स. व्हाट इज द ओपिनियन? लाइक एंड डिसलाइक. पहला है लाइक और उसके नीचे डिसलाइक. लाइक एंड डिसलाइक. लाइक 135 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो लाइक कर रहे हैं, एंड 65, और इसमें 65. ऑल इन ऑल देयर आर 200 स्टूडेंट्स. व्हाट इज, कोई और कॉलम दिया है यहाँ पर? ओके, दैट इज इट. तो लाइक जो कर रहे हैं स्टूडेंट्स वो है 135, डिसलाइक कर रहे हैं वो है 65. क्या पूछा जा रहा है आपसे फर्दर? फर्स्ट एक ही पार्ट है बस इसमें, टू पार्ट है. फर्स्ट है प्रोबेबिलिटी दैट द स्टूडेंट लाइक द सब्जेक्ट स्टैटिस्टिक्स. तो आप ये देख रहे हैं लाइक वाले टोटल कितने केसेस हैं, 135 डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, ये 200. तो लाइक वाले स्टूडेंट्स हैं जो इस सब्जेक्ट स्टैटिस्टिक्स को लाइक कर रहे हैं, दे आर 135 आउट ऑफ द होल लॉट ऑफ 200. अब इसको सिंपली होते 135 डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स. टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने ही 200. तो प्रोबेबिलिटी दैट अ पर्टिकुलर स्टूडेंट सेलेक्टेड एट रैंडम विल लाइक दिस सब्जेक्ट स्टैटिस्टिक्स विल बी इक्वल टू 135/200. इसको सिंपलीफाई किया 5 से, सिंपलीफाई करने पर क्या आएगा, ये 27 डिवाइडेड बाय 40. सिंपलीफाई कर देंगे 5 से, तो दैट विल गिव यू 27/40. ये तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट पार्ट का. सेकंड पार्ट में क्या पूछ रहे हैं आपसे? सेकंड पार्ट डज नॉट लाइक इट, या फिर डिसलाइक द पर्टिकुलर सब्जेक्ट स्टैटिस्टिक्स. तो डिसलाइक वाले कितने स्टूडेंट्स हैं? 65, राइट, आउट ऑफ द टोटल लॉट ऑफ 200 स्टूडेंट्स. और 65/200 को सिंप्लीफाई किया तो ये बन जाएगा 13/40. एक चीज याद रखिएगा, इन दोनों केसेस का या तीन केसेस और चार केसेस और सबका टोटल जो आएगा वो हमेशा 1 होता है. अगर आप इसको वेरीफाई करना भी चाहें तो 27/40 + 13/40 क्या हो जाएगा, 40/40 सिंप्लीफाई होकर दैट इज इक्वल टू 1. क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11. We move on to the next question. Question number 11. लेकिन उससे पहले ही ये question number 7 का solution note कर लीजिएगा. Then we will move on to question number 11. Read out question number 11. 11 bags of wheat flour each mark 5 kg. Actually,
name the following names. Total number of bags are? 11. 11. Read out the statement again. 11 bags of beans are, each mom 5 kg actually contain the following beans. Okay, 11 bags of wheat flour. और उनके आपको वेट्स एक्चुअल वेट्स है वो दे रखे हैं बताइए क्या क्या है 4.97 तो ये याद रखिएगा टोटल नंबर ऑफ बैग्स दे आर 11 हाँ अब पहला जो बैग है उसका वेट है 4.97 नेक्स्ट 5.05 5.06 5.06 5.08 4.98 4.09 4.04 5.07 5.05 और फिर से 5 टोटल कितने बैग्स हो गए ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 टोटल नंबर ऑफ बैग्स तो 11 करेक्ट है यस रीड आउट द क्वेश्चन फर्दर फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट एनी ऑफ दीस बैग्स चोजन एट रैंडम कंटेन्स मोर देन 5 केजी ऑफ फ्लावर एनी बैग चोजन एट रैंडम विल कंटेन मोर देन 5 केजी तो आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है that any bag selected at random will weigh more than 5 kilo. Remember, it is not equal to 5 kilo. It is representing more than 5 kilogram. So, more than 5 kilogram ke cases ढूंढते हैं. More than 5 kilogram पे तो ये वाला case हो जाएगा 5.05. 5.08 is also more than 5.03. एक तो 4.97 count नहीं होगा. ये एग्जैक्ट 5 की काउंट नहीं होगा मोर देन 5 के बारे में पूछा जा रहा है देन यू हैव 5.06 5.08 ये 4.98 भी काउंट नहीं होगा 5.04 5.07 और आखिर का 5 भी काउंट नहीं होगा राइट तो प्रोबेबिलिटी ऑफ मोर देन 5 किलोग्राम 1 2 3 4 5 6 7 ऐसे कुल मिलाकर 7 बैग्स हैं जिनका वेट मोर देन 5 किलोग्राम है तो मोर देन 5 का क्या प्रोबेबिलिटी हो जाएगा 7 अपॉन टोटल नंबर ऑफ केसेस कितने हो गए 11 अब आपका सॉल्यूशन तो यही कंप्लीट हो जाता है लेकिन अगर आपसे पूछते द बैग चोजन एट रैंडम वेज एग्जैक्टली 5 किलोग्राम तो एग्जैक्टली 5 किलोग्राम का आंसर क्या होगा 2 अपॉन 11 क्योंकि ऐसे दो केसेस हैं जिनका वेट एग्जैक्टली 5 किलोग्राम है तो इसका प्रोबेबिलिटी हो जाता है 2 अपॉन 11 एग्जैक्टली 5 का और अगर एक चीज और पूछी जाती एनी बैग चोजन एट रैंडम विल वे लेस देन 5 किलोग्राम तो उसका आंसर क्या होगा लेस देन 5 किलोग्राम का हाउ मच 2 अपॉन 11 क्योंकि ऐसे केवल दो बैग हैं 4.97 और 4.98 जिनका वेट 5 से कम है तो लेस देन 5 का भी आंसर क्या हो जाता 2 by 11 अल्टीमेटली लास्ट में अगर इन सबका टोटल कर दें तो वो 11 by 11 आ जाएगा दैट इज इक्वल टू 1 बिकॉज यू नो दैट ओवरऑल जो लास्ट का आपका फाइनल टोटल होगा प्रोबेबिलिटी का वो हमेशा 1 के बराबर ही आना चाहिए इट शुड नॉट बी more than 1 should always be equal to 1 तो ये जो cases की है आज are these all cases clear to everyone right so this is all about probability basics in the next lecture we will be discussing some more extreme cases of probability